हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल जुगाड़ी ब्रदर्स में आपका स्वागत है। और आज हम आपके लिए एक ज़बरदस्त एक्सपेरिमेंट लेकर आए हैं। इसके लिए हमने लिए सबसे पहले एक कांच की बोतल और हम लेंगे हाइड्रोजन पेरोक्साइड सॉल्यूशन, ये आप यहाँ देख सकते हैं। और हमने लिया है एक पोटेशियम परमैंगनेट, ये देखिए आप। तो फ्रेंड्स, हम सबसे पहले इस कांच की बोतल में हाइड्रोजन पेरोक्साइड को इसमें डाल लेते हैं। ये देखिए आप, सावधानी से। ये हमने सारे हाइड्रोजन पेरोक्साइड की बोतल में डाल दिया है। अब हम खोलते हैं पोटेशियम परमैंगनेट को। तो दोस्तों, हम पोटेशियम परमैंगनेट को भी इसमें पेपर पे निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं बिल्कुल स्मॉल क्रिस्टल इसमें नज़र आ रहे हैं। ये हमने निकाल लिया है। अब हम करेंगे रिएक्शन, लेकिन ये अंदर हम नहीं कर सकते, हम चलते हैं अभी बाहर। दोस्तों, हम अपने सॉल्यूशन को लेकर आ गए हैं बाहर, जो है हाइड्रोजन पेरोक्साइड और ये है पोटेशियम परमैंगनेट। हमने ये एक रोल बना लिया, आप देख सकते हैं, और इसमें फिल कर दिया है पोटेशियम परमैंगनेट, ये आप देख सकते हैं। और हम मिलाएंगे इसमें और देखते हैं आखिर क्या रिएक्शन होता है। तो गाइस, हम डालते हैं इस पोटेशियम परमैंगनेट को इस सॉल्यूशन में है, जो कि है हाइड्रोजन पेरोक्साइड। चलिए तो देखते हैं आखिर क्या होता है। तो फ्रेंड्स, मैं डालता हूँ इसमें 1 2। ये देखिए गाइस,